आप बिलीव नहीं करोगे, मेरे घर पे अभी भी फ्रिज नहीं है। मेरे आसपास के सभी घरों में एसी है और मैं हूँ जो अभी भी एक फ्रिज की सपने देखती हूँ। 10th में मेरे बहुत अच्छे मार्क्स आए थे, तब मेरे मामा ने मुझे एक टीवी गिफ्ट किया था, वो बड़ा डब्बा वाला, और अभी भी वही है मेरे घर में। तो मैं ना मेरी इस लाइफ को बदलना चाहती हूँ। मेरे पेरेंट्स को वो सब कुछ देना चाहती हूँ जो मेरे पेरेंट्स को मैं अभी तक नहीं दे पाई हूँ। तो आज से इस जर्नी को स्टार्ट कर रही हूँ, मेरे खुद की पहचान बनाने की। वो मेरे साथ रहना चाहते हो, फॉलो कर लो। और अगर आपकी भी कोई ऐसी स्टोरी है तो कमेंट में बताओ, मैं भी पढ़ूँगी। चलो नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं।